हेलो, गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। सभी साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं विवेक कुमार यूवी कंपटीशन चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमें खेद है कि हम 25 अक्टूबर 2018 को टेक्निकल इश्यूज के कारण अपना डेली करंट जी के अपडेट्स नहीं कर पाए। आज 26 अक्टूबर 2018 को मैं लेकर हाजिर हूं डेली मॉर्निंग करंट जी के अपडेट्स, जो कि आपका हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में है। और इस करंट अफेयर्स में आप एग्जाम की दृष्टि से, चाहे आपका बैंकिंग एग्जाम हो, चाहे एसएससी हो, चाहे यूपीएससी हो, आरपीएससी हो, सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। मेरे प्यारे साथियों, यदि आप राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए अनअकैडमी पर मुझे फॉलो करें। अनअकैडमी पर विवेक कुमार का नाम से मेरा अकाउंट है। वहाँ पर आप डेली अपडेट्स पाएँ राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग के। राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ने का मजा ले। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अनअकैडमी का लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ करंट अपडेट्स और रिक्रूटमेंट नोटिस के लिए आप हमारा यूवी कंपटीशंस जो कि इंस्टाग्राम पेज है, वहाँ पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज के मुख्य समाचार। सबसे पहले बात करते हैं नेशनल न्यूज, राष्ट्रीय समाचारों की। द ग्लोबल एग्रीकल्चर लीडरशिप समिट 2080 ओपनड इन न्यू दिल्ली। द थीम ऑफ द 2 डे समिट इज कनेक्टिंग फार्मर्स टू मार्केट। नई दिल्ली में वैश्विक कृषि नेतृत्व शिखर सम्मेलन 2018 की शुरुआत की गई। 2 दिवसीय शिखर सम्मेलन का विषय कनेक्टिंग फार्मर्स टू मार्केट है। शिखर सम्मेलन का उद्घाटन सचिव कृषि और सहकारिता संजय अग्रवाल ने किया था। द यूनियन गवर्नमेंट constituted a 4-member group of ministers GOM to examine the strengthen the existing legal and institutional frameworks for dealing with matters of sexual harassment of women at the workplace। कार्यस्थल पर महिलाओं के यौन उत्पीड़न के मामलों से निपटने के लिए मौजूदा कानूनी और संस्थागत ढांचे की जांच और मजबूती के लिए केंद्र सरकार ने मंत्रियों के 4 सदस्यीय समूह जीओएम का गठन किया है। The Supreme Court ruled that no Bharat Stage Fourth vehicle shall be sold across the country with effect from April 1st, 2020। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है कि 1 अप्रैल 2020 से देश भर में कोई भी भारत स्टेज फोर्थ वाहन नहीं बेचा जाएगा। देश भर में 1 अप्रैल 2020 से भारत स्टेज 6 BS6 उत्सर्जन मानदंड देश लागू होगा। यूनेस्को MGIEP महात्मा गांधी इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन इन एसोसिएशन विद गवर्नमेंट ऑफ आंध्र प्रदेश अनाउंस्ड टैक 2080, an international conference which aimed to showcase the role of games and digital learning in enabling a shift from transmissive pedagogies to create peaceful and sustainable societies। यूनेस्को MGIEP महात्मा गांधी इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन आंध्र प्रदेश सरकार के सहयोग से टैक 2018 की घोषणा की है, जो एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है जिसका उद्देश्य शांतिपूर्ण और टिकाऊ समाज के लिए ट्रांसमिसिव पेडागोगीज से परिवर्तनीय शिक्षाविदों में बदलाव करने के लिए गेम और डिजिटल लर्निंग की भूमिका को प्रदर्शित करना है। The Minister of Human Resources Development Prakash Javadekar launches the web portal www.sparc.iitkgp.ac.in of the scheme for promotion of academic and research collaboration स्पार्क in New Delhi। मानव संसाधन विकास मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने नई दिल्ली में स्कीम फॉर प्रमोशन ऑफ एकेडमिक एंड रिसर्च कोलैबोरेशन स्पार्क योजना का वेब पोर्टल www.spark.iitkgp.ac.in लॉन्च किया है। द यूनियन मिनिस्टर ऑफ स्टेट इंडिपेंडेंट चार्ज फॉर एटॉमिक एनर्जी एंड स्पेस डॉक्टर जितेंद्र सिंह इनॉग्रेटेड 10th न्यूक्लियर एनर्जी कॉन्क्लेव इन न्यू दिल्ली ऑन द थीम न्यूक्लियर पावर टुवर्ड्स ए क्लीन एंड बेस लोड एनर्जी। परमाणु ऊर्जा और अंतरिक्ष के लिए केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने नई दिल्ली में 10वें परमाणु ऊर्जा सम्मेलन का उद्घाटन किया और इसका विषय है न्यूक्लियर पावर टुवर्ड्स ए क्लीन एंड बेस लोड एनर्जी है। द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रामनाथ कोविंद इनॉग्रेटेड द इंटरनेशनल आर्य सम्मेलन 2080 इन न्यू दिल्ली। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय आर्य महासम्मेलन 2018 का उद्घाटन किया। इंटरनेशनल न्यूज, अंतर्राष्ट्रीय समाचार। ए चाइनीज कंपनी हैज टेस्टेड द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट कार्गो ड्रोन
Pyong 98 FH-98 which can carry a payload of 1.5 टन 1500 kg। एक चीनी कंपनी ने दुनिया के सबसे बड़े कार्गो ड्रोन फियोंग 98 FH-98 का परीक्षण किया है। यह 1.5 टन 1500 किलो का भार ले जा सकता है। अवार्ड्स पुरस्कार द टैगोर अवार्ड फॉर कल्चरल हार्मोनी फॉर द ईयर 2014, 15 and 16 is being conferred on the doing of Manipuri dance Sri Rajkumar Singh Jeet Singh for 2040। छायानौत a cultural organization of Bangladesh 2015 and on one India's greatest sculpture Sri Ram Vanji Suthar for 2060। वर्ष 2014, 15 और 16 के लिए सांस्कृतिक सद्भावना के लिए टैगोर अवार्ड मणिपुरी नृत्य श्री के विख्यात राजकुमार सिंहजीत सिंह 2014 के लिए, छायानौत बांग्लादेश के एक सांस्कृतिक संगठन 2015 के लिए और भारत के महानतम मूर्तिकारों में से एक श्री राम वंजी सुतार 2016 के लिए को दिया गया है। अपॉइंटमेंट नियुक्ति पेटीएम पेमेंट्स बैंक हैज अपॉइंटेड वेटरन बैंकर सतीश कुमार गुप्ता एज इट्स न्यू मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ। The post was lying vacant after Renu Sati stepped down in July 2018. Sati was now head the company's new retail business. पेटीएम पेमेंट बैंक ने अनुभवी बैंकर सतीश कुमार गुप्ता को अपना नया प्रबंध निदेशक और सीईओ नियुक्त किया है। जुलाई 2018 में रेणु सट्टी के पद छोड़ने के बाद से यह पद रिक्त हो गया था। सट्टी अब कंपनी के नए खुदरा कारोबार का नेतृत्व कर रही है। बैंकिंग समाचार लाइफ इंश्योरेंस पीएनबी मेटलाइफ हैज अनवील्ड एन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई पावर्ड कस्टमर सर्विस ऐप खुशी। लाइफ इंश्योरेंस पीएनबी मेटलाइफ ने एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई संचालित ग्राहक सेवा ऐप खुशी का अनावरण किया है। स्पोर्ट्स न्यूज खेल समाचार ऑलराउंडर ड्वेन ब्रावो अनाउंस्ड हिज रिटायरमेंट फ्रॉम इंटरनेशनल क्रिकेट। ऑलराउंडर ड्वेन ब्रावो ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से अपनी सेवानिवृत्ति संन्यास की घोषणा कर दी है। तो मेरे प्यारे साथियों, ये थे आज के मुख्य समाचार जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी से अनुरोध है, यदि आप डेली करंट जी के अपडेट्स चाहते हैं तो उसके लिए यूवी कंपटीशन जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करें और फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें और साथ ही साथ अनअकैडमी पर भी फॉलो करना ना भूलें। थैंक यू सो मच, धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो और शुभ दीपावली इन एडवांस।